الفاتحين حضرت الربي النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي قال في شأن حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربنا وسعديك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وآله وصحبه دائما أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي يبدع الأفلاك والأعظيم، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، الملك البر الرؤوف الرحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده، أيدنا بأحمد، أرسله مبشرا، أرسله ممجدا، صلوا عليه دائما، صلوا عليه سرمدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. صرف اتنا ہی نہیں، غم سے رہائی مل جائے، صرف اتنا ہی نہیں غم سے رہائی مل جائے، وہ جو مل جائے تو پھر ساری خدائی مل جائے. صرف اتنا ہی نہیں غم سے رہائی مل جائے، وہ جو مل جائے تو پھر ساری خدائی مل جائے. میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین مل، میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی، راہ طیبہ کی اگر رابلا پائی مل جائے، راہ طیبہ کی اگر رابلا پائی مل جائے، میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی. دور رکھنا ہو تو پھر جذبے اویسی دے دو، دور رکھنا ہو تو پھر جذبے اویسی دے دو، تاکہ مجھ کو بھی تو کچھ کیف جدائی مل جائے، تاکہ مجھ کو بھی تو کچھ کیف جدائی مل جائے. مختار کائنات ہیں جو چاہو مانگ لو، مختار کائنات ہیں جو چاہو مانگ لو، میرے نبی حیات ہیں جو چاہو مانگ لو. مختار کائنات ہیں جو چاہو مانگ لو، میرے نبی حیات ہیں جو چاہو مانگ لو. آنکھوں کا نور ہو کہ دلوں کا سرور ہو، آنکھوں کا نور ہو
कि दिलों का सुरूर हो वो असले कायनात है जो चाहो मांगो, वो असले कायनात है जो चाहो मांग लो। किस दर्जा है मुबारको मसूद ये घड़ी, किस दर्जा है मुबारको मसूद ये घड़ी, वो महवे इल्तिफात है जो चाहो मांग लो, वो महवे इल्तिफात है जो चाहो मांग लो। अगर खामोश रहूंगे तो ये सब कुछ है, जो कुछ कहा तो तेरा हुस्न हो गया महदूद। बारगाह रिसालत वाले रिसालत में درود شریف کو نظر آنے عقیدت پیش فرمائے اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و علیہ وسلم و علیہ محمد کو مقرب بہت رہو کہنے سکی آنے ایک بار اور حدیث رسول پیش فرما دے صلی اللہ علیہ نبی رمی وعلی صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیہ یا رسول اللہ ایک بار اور باواز بلند حدیث رسول پیش فرما دے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و علیہ وسلم و علیہ محمد کو مقرب بہت رہو کہنے سکی آنے محبوب فرما دو کہ اگر واقعی تم اللہ کے چاہنے والے ہو، محبت کرنے والے ہو تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو۔ یہ ترجمہ ہو گیا شاید کریمہ کا، ترجمہ سنتے ہی آپ کے ذہن میں ایک بات آئے گی، بظاہر تو یہ بڑی الٹی بات معلوم ہو رہی۔ میں اگر آپ سے یہ کہوں کہ اگر آپ کو مجھ سے محبت ہے تو میری بات مانو، میری پیروی کرو، میری اطاعت کرو، بس میں یہ محبت مجھ سے ہے تو مانو گے کسی کی؟ جب مجھ سے محبت ہے تو میرے پیچھے چلو، میری بات مانو، میرا حکم مانو، میرا تعمیر دید و بات صحیح۔ مگر میں اگر یہ کہوں کہ اے لوگو مجھ سے اگر محبت ہے تو مسعود کی بات مانو، یہ کون سی بات ہے؟ محبت کریں ان سے، مانیں کسی اور کی؟ محبت کریں کسی سے اور پیچھے چلیں کسی اور کے؟ تو ظاہری الٹی بات رکھتی۔ مگر یہاں دیکھیے صاحب، یہی الٹی بات بالکل سیدھی بات جو عام حالات میں جس کو الٹا سمجھا جاتا۔ خدا یہ کہتا مجھ سے محبت کرنا ہے تو محبوب کے پیچھے چلو، محبوب کے پیچھے چلو۔ محبوب کی کیا مطلب؟ اگر میری محبت کا دعویٰ ہے تو محبوب کی پیروی دلیل میں پیش کرو۔ اور آپ ایک بات سمجھ لیں کہ آپ کسی کی پیروی کر ہی نہیں سکتے اگر اس سے آپ کے دل کی وابستگی نہ ہو۔ دل کی وابستگی کے بغیر جو پیروی ہوتی ہے وہ پیروی نہیں ہے، وہ منافقت ہے۔ دل میں آپ سے محبت ہے، دل میں آپ سے عداوت ہو، پھر ہم آپ کے پیچھے چلے تو سیاست نہیں ہے یا کوئی اور حکمت ہے، کسی مقصد اور مقصد کے لیے ہم چل رہے ہیں۔ مگر وہ چیز جو محبت چلاتی ہے تو بغیر محبت کے آپ کسی کی اتباع تو کر نہیں سکتے۔ تو کیا مطلب ہوا خلاصہ؟ کہ اگر تم مجھ سے محبت کر رہے ہو تو دلیل میں میرے محبوب کی محبت پیش کرو۔ دعویٰ ہے خدا کی محبت کا اور دلیل مانگی جا رہی رسول کی محبت۔ اس خدا کی محبت کی دلیل کیا ہے؟ یہ رسول کی محبت پیش کرو۔ دعویٰ اوپر کا، دلیل نیچے کی۔ دعویٰ اوپر کا، دلیل نیچے کی۔ اس میں حکمت کیا؟ اس میں حکمت بتا دیں۔ دیکھو یہ ہو سکتا ہے کہ ایک شخص خدا کی محبت کا دعویٰ کرے مگر رسول کی محبت کا دعویٰ بھی نہ کرے۔ یہ ہو سکتا ہی نہیں ہے۔ یہ سارے یہودی، یہ سارے نصرانی، یہ سارے مجوسی
खुदा का कोई भी तस्वुर, कोई भी धर्म मार्ग जो रखता है वो खुदा की मोहब्बत का दावा करता है, मगर इनको हमारे रसूल की मोहब्बत का दावा भी नहीं। तो सिर्फ मोहब्बत खुदा का दावा करके आपकी पोजीशन वाजे नहीं हो रही कि आप आए क्या। खुदा की मोहब्बत का दावा जब यहूदी भी कर सकता है, ईसाई भी कर सकता है, नसरानी भी कर सकता है, अहले उलूद भी कर सकते हैं, मजूसी भी कर सकता है, तो सिर्फ खुदा की मोहब्बत से हम क्या समझे आप आए क्या। तो ये हो सकता है तो ये तो हो सकता है कि कोई खुदा की मोहब्बत का दावा करे मगर रसूल की मोहब्बत का दावा भी ना करे, मगर ये नामुमकिन है। पूरी दुनिया में एक मिसाल भी तुम नहीं ला सकते कि फला रसूल को तो चाहता है खुदा को नहीं चाहता। नीचे वाला मामला ऐसा कि जो खुदा का रसूल का चाहने वाला है वो खुदा को नहीं चाहता, ऐसी एक मिसाल तुम्हें मिलेगी ही नहीं जो रसूल की मोहब्बत का दावा करते हैं वो सब खुदा के चाहने वाले। तो दावा ऊपर का, दलील नीचे की। अब इसी तर्ज पर हम आपसे कहते हैं कि अगर आपको रसूल से मोहब्बत है, ये सामने मतलब इसकी जरूरत है, अगर आपको रसूल से मोहब्बत है तो दलील में सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत पेश करो। देखिए वही तरतीब आ रही है, अगर रसूल से मोहब्बत है तो दलील में सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत पेश करो। देखो खुदा से मोहब्बत है तो रसूल की मोहब्बत पेश करो दलील में। क्यों हम खुदा की मोहब्बत के लिए रसूल की मोहब्बत को दलील क्यों बनाते? बच्चे ये है कि खुदा को सबसे ज्यादा चाहने वाले रसूल है। तो जब तू मुझसे मोहब्बत करता है तो जो मुझसे मुझे सबसे ज्यादा चाहता उसे चाहो। तो सबसे ज्यादा चाहने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, सबसे ज्यादा चाहने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। आप सोचेंगे कि ये कैसे हम मान लें कि सबसे ज्यादा वो चाहने वाले। एक बात बताओ, मोहब्बत का ताल्लुक कमाल से होता है कि लोग कमाल वालों को चाहते हैं, हुस्न जमाल वालों को चाहते हैं, चाहने वाले का फर्क नजर होता है। किसी बदसूरत इंसान को किसी ने चाहा? जाहिरी हुस्न जमाल भी देखते हैं, और कुछ लोग हैं बातिनी कमाल देखते हैं। ये इल्म वाला है, ये पजल वाला है, ये बेहतरीन अदीब है, बेहतरीन शायर है, जो आपको पसंदीदा चीज, जो पसंदीदा कमाल आपका होगा उसी कमाल वाले को चाहेंगे ना। और कितना चाहेंगे? जितना उसके कमाल की मार्फत होगी। उसके कमाल की जितनी मार्फत होगी उतना सब आप चाहेंगे। मामूली पहचान वैसे मामूली मोहब्बत भी, और उसके कमाल की सबसे ज्यादा पहचान अगर आपको हुई उतनी ही ज्यादा शिद्दत के साथ मोहब्बत भी होगी। तो खुदा की जात और सिफात को सबसे ज्यादा पहचानने वाले हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब सबसे ज्यादा पहचानने वाले वो है तो उनकी मोहब्बत भी उतनी शदीद होगी। ना पहचानने वाला क्या करेगा मोहब्बत? मार्फत ही से आदमी के दिल में मोहब्बत भी पैदा होती है और मार्फत ही से खौफ भी पैदा होता है। पहचान ही ना हो, इल्म ही ना हो तो क्या खौफ क्या दहशत। एक छोटा सा बच्चा नहीं जानता कि सांप क्या है, जाके पकड़ता उसको, समझता खिलौना, समझता है कि वो खिलौना है क्योंकि वो नहीं जानता यह है क्या। तो जब इल्म ही नहीं है तो खौफ भी नहीं।
इल्म से खौफ पैदा होता। अब जनाब वाला, तो जब रसूल सबसे आप चाहने वाले तो सबसे लोगों पर, तब पता था कि तुम उसको चाहते हो तो मेरे सबसे ज्यादा चाहने वाले को चाहो। अब दावा दलील में मुताबिक आप देखते चले जाए, आखिर मेरे से कहते अगर तुम रसूल की मोहब्बत का दावा करते हो तो रसूल को सबसे ज्यादा चाहने वाले कौन थे? रसूल को सबसे ज्यादा चाहने वाले थे सहाबा। अरे भाई, रसूल की आगोश में पलने वाला नहीं चाहेगा वो कौन चाहेगा? रसूल की दरसगाह तरबियत में तरबियत हासिल करने वाला नहीं चाहेगा तो कौन चाहेगा? तो सबसे ज्यादा चाहने वाले वो लोग थे, अब इनको तुम चाहो, इनसे तुम मोहब्बत करो। तो देखिए सिलसिला रखा जा, क्यों? सिर्फ रसूल की मोहब्बत का दावा करने से पोजीशन वाजी नहीं होती। ऐसे भी लोग हैं जो रसूल की मोहब्बत का दावा करते हैं मगर अहले बैत को गालियां देते हैं। आए कि नहीं आप इस धरती पर? आप उनको खारिजी कहते हैं? ये खारिजी लोग जो हैं यही तो करते हैं कि रसूल की मोहब्बत का तो इन्हें दावा है मगर अहले बैत को गालियां देते हैं। और ऐसे भी लोग हैं जो रसूल की मोहब्बत का दावा करते हैं सहाबा को गालियां देते हैं। एक पार्टी वो भी है, एक पार्टी वो है जो सहाबा को गाली दे रही है, दूसरी पार्टी वो है जो अहले बैत को गाली दे रही है। तो आप तुम रसूल की मोहब्बत का दावा करो, हम कैसे समझे इस पार्टी वाला है या उस पार्टी वाला, हम कैसे समझे? लिहाजा मोहब्बत रसूल का वक्त में दावा है तो सहाबा अहले बैत की मोहब्बत दलील में पेश है। इसलिए कि यह हो सकता है कि कोई रसूल की मोहब्बत का दावा करे मगर अहले बैत को न चाहे, ये भी हो सकता है कि रसूल की मोहब्बत का दावा करे मगर सहाबा को न चाहे, मगर ये तो मुमकिन ही नहीं कि कोई अहले बैत और सहाबा को चाहे और रसूल को न चाहे, ये तो मुमकिन ही नहीं। दावा ऊपर का, दलील नीचे। और आइए नीचे तरतीब से चले जाइए, तरतीब से आप चले जाइए। अगर आपको सहाबा अहले बैत से मोहब्बत है तो अइम्मा शरीयत की मोहब्बत दलील पेश करो। अइम्मा शरीयत की मोहब्बत दलील, इमाम आजम, इमाम शाफई, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्ने हंबल, इनकी मोहब्बत पेश करो। क्यों? ऐसा हो सकता है कि कोई शख्स सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत का दावा करे मगर हनफी बनने को तैयार ना हो, शाफई होने को तैयार ना हो, हम्बली बनने को तैयार ना हो, मालिकी बनने को तैयार ना हो, किसी की तकलीफ करने को तैयार ना हो, किसी के पीछे चलने को तैयार ना हो, मगर ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई हनफी, कोई शाफई, कोई हम्बली, कोई मालिकी अहले बैत और सहाबा का चाहने वाला ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अब उसके बाद वहां पर जब आ गए तुमने कहा कि अच्छा देखो, अगर तुम अइम्मा शरीयत से मुराद वो अइम्मा मुस्तहदीन जिनका नाम मैंने लिया, इनकी मोहब्बत का अगर तुम्हें दावा है तो अइम्मा तरीकत की मोहब्बत दलील में पेश करो। अइम्मा तरीकत की मोहब्बत दलील में पेश करो, वरना ऐसा हो सकता है कि कोई अपने को हनफी कहे, शाफई कहे, मालिकी कहे, हम्बली कहे, मगर कादरी होने से उसका सीना फटता हो, चिश्ती बनने के लिए उसका कलेजा तैयार न हो, नक्शबंदी और सुहरवर्दी निस्बतों पर वो तंज करता हो, अरबाब सलासल पर तौहीन करता हो, ऐसा हो सकता है, मगर ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई सच्चा कादरी, कोई सच्चा चिश्ती, कोई सच्चा नक्शबंदी, कोई सच्चा सुहरवर्दी इन अइम्मा शरीयत का एहतराम करने वाला ना। दावा ऊपर का, दलील नीचे की। मालूम ये हुआ ऊपर वाले को मनवाने से पहले नीचे वाले को मनवाना पड़ता है। अगर यही आपने नहीं माना तो ऊपर तक सिलसिला क्या, सिलसिला सिलसिला और सिलसिला आप चलेंगे ना, जमीन तो आप जिसको देखेंगे उसी को तो मानेंगे, जिसको समझेंगे उसी को तो मानेंगे। अब आप इस तथ्य को समझ में आए, हमारे यहाँ नारा इसीलिए लग में सोचता था, इस नारे की पीछे हकीकत क्या,
हमारे इलाके में, और हो सकता है कि आपके इलाके में भी ऐसा हो, मगर चूंकि हिंदुस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये तो कोई अलग अलग चीज तो नहीं थी, ये सब एक ही खत्ता था, तो मिजाज भी तकरीबन सबका एक ही है। तो हमारे यहाँ आजकल एक नारा बहुत लगता है, तो नारे तकबीर, नारे रसालत, ये तो बहुत मशहूर है, पुरानी चीज है, मगर अब एक नारा और लगने लगा गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, किसी ने गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, वजह का दामन नहीं छोड़ेंगे। मैं सोचने लगा कि ये कैसा नया नारा, कैसा नया नारा, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, वजह का दामन नहीं छोड़ेंगे। अरे बंदे खुदा, नारा लगाना है तो कहो रसूल का दामन नहीं छोड़ेंगे, सीधे सीधे वहीं तक पहुंच जाओ ना, ये क्या गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे खसाबा। अरे भाई कहना है तो ये कह दो, अरे उसके नीचे ही कुछ कहना तो कह दो, सिद्दीक अकबर का दामन नहीं छोड़ेंगे, फारूक आजम का दामन नहीं छोड़ेंगे, उससे नीचे आना है तो ताबईन का दामन नहीं छोड़ेंगे। ये क्या है ना, आप बिल्कुल यहां आ गए, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे। सुना उन्होंने जान, सुनो हम भी नारा लगाने में बड़े होशियार हैं, ऐसा नारा लगाएंगे, ऐसा दामन पकड़ेंगे कि जो दामन में है तो सारे दामन हाथ में आ जाए, ऐसा दामन नहीं पकड़ोगे, ऐसा दामन नहीं पकड़ते कि इसे पकड़ो तो उसे छोड़ दो, ऐसा दामन हम पकड़ेंगे। इसलिए अगर हम ये कहेंगे रसूल का दामन नहीं छोड़ेंगे, रसूल का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो जो सहाबा अहले बैत को छोड़े हुए हैं वो भी हमारे साथ आ जाएंगे, इसमें मैं भी तेरे साथ हूँ, इसमें मैं भी तेरे साथ हूँ। और जब मैं कहूँ कि अहले बैत का दामन नहीं छोड़ेंगे, अहले बैत का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो जो सहाबा को छोड़े हुए हैं वो इधर आ जाएंगे, वो हमारी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, हाँ मैं भी तेरे साथ हूँ। और अगर मैं कहा ये तो सहाबा का दामन नहीं छोड़ेंगे, सहाबा का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो जो अहले बैत के दुश्मन है सारे यजीदी हमारे साथ हो जाएंगे। हम भी ऐसे ही है, किसी का दामन छोड़ो तो एक गैर शामिल हो जा रहा। और अगर हम इसने ये कह दिया जनाबे वाला कि नहीं साहब, सहाबा और अहले बैत दोनों का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो गैर को कल भी साथ हो गया कि हाँ हम भी आप ही के साथ हैं, हम भी आपके जैसे हैं। अब उसके बाद हमको ऐसा नारा लगाना है कि कोई बातिल हमारे साथ आ ही ना सके, कोई बातिल वाला हमारे साथ आ ही ना सके। तो हमने नारा लगाया गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, जो गौस को नहीं छोड़ेंगे तो इनमें शरीयत कहाँ छूटते हैं, जब इनमें शरीयत नहीं छूटते तो सहाबा अहले बैत कहाँ छूटते हैं, और जब सहाबा अहले बैत नहीं छूटते तो रसूल कहाँ छूटते हैं, तो रसूल कहाँ छूटते हैं। तो गौस का दामन एक ऐसा दामन है, अगर वो तुम्हारे हाथ में आ जाए तो मुस्तफा का दामन तो सारे दामन आ जाए, सारे दामन मतलब ये है कि अपनी अलामत को बचाना चाहिए। कुछ लोग अपनी अलामत नहीं बचाते, अलामत का ताल्लुक बुनियादी अकीदे से नहीं होता, पहचान जिसको कहते हैं, अगर वो पहचान आपके साथ है, किसी भी गवर्नमेंट के महकमे में आप चले जाए, उस महकमे के मुलाजिम का यूनिफॉर्म अलग होगा, ये पुलिस वालों का यूनिफॉर्म अलग होता है पुलिस वालों का, तो ये अपना यूनिफॉर्म पहन कर आते हैं, तो ये यूनिफॉर्म का अकीदा नहीं है, उनकी अलामत है। इस यूनिफॉर्म के अंदर ईसाई भी हो सकता है, नसरानी भी हो सकता है, मुसलमान भी हो सकता है, हिंदू भी हो सकता है, यूनिफॉर्म कोई पहन सकता ना, तो इससे उसके अकीदे का पता नहीं चलता, बल्कि उसकी पोस्ट, उसके मनसब का पता चलता। तो यूनिफॉर्म पहन करके जब आता है तो आप समझ लेते हैं फलाक आदमी, और वो उतार के आते पहचान भी नहीं आता। तो हर शख्स का यूनिफॉर्म होता है। आप तो हर दौर में किसी की कोई पहचान होती है, तो उस पहचान का ताल्लुक बुनियादी अकीदे से नहीं होता, इसलिए उन पहचानने वाले जिसे जिसको देख जिसको अलामत कहते हैं,
तो वो ऐसा होना चाहिए जो आप देख सके, पहचानने वाली चीजों को देखना, देख सके, सुन सके। ये नहीं कि सोच कर मालूम नहीं कर सकते। मैं उसे एक मिसाल बताऊं। एक जमाना ये था, इमाम आजम का जमाना, तो वहां एक सवाल था कि सुन्नियों की पहचान क्या। तो हजरत इमाम आजम ने तीन बातें बताई कि जिसमें ये बात देखो वो सुन्नी। इसलिए कि किस्सा ऐसा था ना कि उस दौर में शिया सुन्नी, शियों का जोर था, एक जमात सुन्नी एक शिया, पर दो कैसे बात, तीसरी कोई ऐसी जमात ताकत वक्त नहीं थी उस वक्त, दो थे। तो अब वो जो शिया नहीं वो सुन्नी होता, तो उससे सुन्नियों की पहचान क्या, इमाम आजम बताए। तो वो बताए जो शियों से बिल्कुल अलग हो। तो पहली क्या पहचान बताए, तफजीलु शेखैन। सुन्नी वो है जो सिद्दीक अकबर और फारूक आजम को तमाम सहाबा पर अफजल बताए, एक पहचान। और इसकी वजह क्या थी कि शिया गाली दे रहे थे, अब उसके मुकाबले में सुन्नी की पहचान नहीं बनेगी। सुन्नी वो है जो हजरत शेख है सिद्दीक अकबर और फारूक आजम को तमाम सहाबा से अफजल कर, तफजील शेख है। और दूसरी पहचान क्या है कि हुब्बुल खतनैन, रसूल के जो दो दामाद हैं उनसे मोहब्बत करें। उसमें उस्मान गनी और अली मुर्तजा। तो कुछ लोग ऐसे थे जो उस्मान गनी के मुखालिफ, कुछ लोग ऐसे थे जो अली मुर्तजा के मुखालिफ। तो बीच में इमाम आजम कहा कि ना ये सुन्नी ना वो सुन्नी, सुन्नी वो जो दोनों को चाहे, दोनों को चाहे। ये तो रहा अकीदे से ताल्लुक, किसी को हजरत समझना ना समझना, किसी को चाहना ना चाहना। एक चीज अमल से ताल्लुक थी वो भी बता दिया। पहले मैं मसला समझा दूं। एक मोजा होता है चमड़े का, चमड़े का, उसको अरबी जुबान में खुफ कहते हैं। वो आप जैसे मोजा पहनते हैं, ये सब नहीं, चमड़े का होता। तो उसके लिए एक मसला ये है कि अगर आपने वजू कर लिया और करके चमड़े का मोजा पहन लिया तो आपको एक फुर्सत ये मिलती है कि फिर अगर आपको वजू की जरूरत हो तो हाथ मुंह बदस्तूर जैसे धोते हैं वो धोवे, पैर धोने की जरूरत नहीं, पैर में मसा करें। दाहिने हाथ में पानी भिगाए दाहिने पैर में मसा कर ले, बाएं हाथ को भिगाए बाएं पैर में मसा कर ले। इसको कहते हैं मसालन कुफ्फ, मोजे पर मसा। मगर वो इस जो हम आजकल पहनते हैं या कपड़े वाला, इस पर नहीं, इतना ध्यान में, वो चमड़े का होता, उसका उतारना पहनना इतना आसान नहीं था। तो वो तो कोई मुखीम हो तो उसको सहूलत थी, एक रात एक दिन वो मसा कर सकता, बाद में फिर उतार करके फिर धोना पड़ेगा। और कोई मुसाफिर हो तो उसको तीन दिन तीन रात की गुंजाइश, कि तीन दिन तीन रात वो पहले रहे उतारे ना, तो जब वजू की जरूरत हो तो मसा कर ले। ये रहा मसला मसा कर, मगर अगर कोई उतार के धोए तो यह अवसर, ये तो आपको गुंजाइश से नहीं उठ सकते कि आप कर सकते। मगर अगर आपको नहीं था उतार के धोएंगे तो अच्छी बात है, ये अवसर। तो देखो मोजा उतार के धोना अफजल था ना उस दौर। मगर किस्सा ऐसा हुआ कि मसा, मोजे पर मसा करने को शियों ने हराम कर दिया उस दौर में। हराम, जब शियों ने उसको हराम हराम कहा तो इमाम आजम ने कहा एक जायज चीज, रसूल ने जिसे जायज किया
उसको ये हराम कह रहे, लिहाजा सारे सुनियो से आप सब रोजा पहनो। वो ठीक है कि उतार करके मसाल के बगैर उस धोना अफजल है, मगर मत दो मसा कर लिया करो, मसा कर लिया करो, ताकि जो भी देखे समझ में ये सुननी है। पहचान का ताल्लुक लाइजी से होता, तो एक जायज चीज भी अगर पहचान बन रहा है तो उसको छोड़ना नहीं चाहिए। माहौल होता है ना, हर जगह उर्फ होता है, आज वो माहौल नहीं है, मगर वो दौर था, वो दौर था कि अगर कोई मोजा उठा के धोता तो लोग सुबह करते शिया मालूम होता, ये शिया मालूम होता। लिहाजा उस दौर के लिए हुक्म कि नहीं उतारो, नहीं मसा कर लो। तो एक पहचान ये हुई तफजीलु शेखाए, दूसरी पहचान हुक्मुल खतनाए, और तीसरी पहचान बल मसहो अल खुफ्फैन, दोनों मोजों पर मसा करना भी ये सुन्नी की पहचान। तो जैसे जमाना बदलता है पहचान बदलती। और दोस्तों ये तो आपको अख्तियार है, ये तो आपको अख्तियार है कि आप कोई अच्छी पहचान अपनी बनाए चाहे ना, मगर जब बन चुकी, जब पहचान बन चुकी, अब अगर आप छोड़ेंगे तो परेशानी उठाएंगे। और मेरा तो प्रोटोकॉल हो गया जनाब, मैंने भी कुछ अपनी पहचान बना रखी है, और उस पहचान के छोड़ने का जो हश्र मेरा हुआ मैं बताता हूं। गुजरात इलाका, अपना इंडिया का गुजरात, वहां और बल्कि और पूरे हिंदुस्तान में मेरी एक आदत ये बन गई थी कि जिस लिबास में आप मुझको देख रहे, जब मैं किसी ट्रेन से उतरता था कहीं तो इसी लिबास में होगा, हाथ में आसानी हुई इसी लिबास, ये एक मेरी पहचान बना ली। एक मरतबे का इत्तेफाक ऐसा हुआ कि मुझे किसी स्टेशन पे उतर के दूसरी ट्रेन पकड़कर कहीं और जाना, और जहां जाना था वहां के मुल्ला जी थे, उन्होंने मुझसे कहा था आप फिक्र मत करें, मैं आनंद आज आऊंगा, यानी जहां मुझे उतर के बदलना वो आनंद स्टेशन मैं आ जाऊंगा। तो मैंने उनसे कुछ पूछा ही नहीं, देखो आ ही जाएंगे तो एड्रेस लेने की जरूरत क्या है, फोन नंबर लेने की जरूरत क्या है, कोई और परेशानी की बात क्या, वो तो आ ही जाएंगे। इत्तेफाक देखिए साहब, जब मैं उतरा तो मुल्ला जी ने, अब मैं परेशान हुआ, मैं जाऊं तो किधर जाऊं, किधर जाऊं। खैर पूछकर मालूम किया तो पता चला उधर वो ट्रेन जाती है उस प्लेटफार्म पर, चला गया मैं जाकर के प्लेटफार्म का चक्कर लगाया, कोई तो मिल जाए पहचान वाला, कोई तो मिल जाए पहचान वाला, फिर अपने डब्बे में बैठता हूं, फिर कभी उतरता हूं, फिर बैठता हूं, परेशानी क्या आगे क्या होगा। इतने में एक साहब आए, आप फला जगह जाना चाहते हैं, आप कौन है? मैंने बताया, अच्छा आप ही हैं, मैं लेने आया हूं। अल्लाह का शुक्र है, तो आप थे ना? कहा जब आप ट्रेन से उतरे थे तो मैं सामने ही था। अरे भाई क्यों नहीं आगे बढ़े? कहा तुझे धोखा हो गया। अच्छा किस्सा सुनिए, धोखा क्या हुआ, किसी बेचारे का बिल्कुल सुन रही है, सुनिएगा। हुआ किस्सा ये कि मुल्ला जी किसी काम में लग गए, एक दूसरे को भेजा जिसने मुझे कभी देखा नहीं, और उसको ये समझा दिया कि भाई उनको पहचानना आसान है, वो इस लिबास में होंगे, ऐसा ताज होगा, हाथ में ऐसा होगा, ये होगा वो होगा, अब उस ट्रेन में उनके सलाह वैसे तो कोई होगा ही, तुम आसानी से पहचान लोगे। अब इसलिए कि मुल्ला जी भी जानते थे कि इनकी आदत यही है कि इसी लिबास में उतरते हैं, मगर उस दिन ऐसा हुआ मैं जल्दी में था, ये सारा लिबास पेटी में और मैं उसको कुर्ते और लुंगी में और एक टोपी पहने हुई। अब देखो मेरा पहचानने वाला मेरे सामने मुझे नहीं पहचान, मुझे ढूंढने वाला, इसलिए कि आपको तो वो अलामत देख रहा जो मुल्ला जी ने बताया, जो मुल्ला जी ने बताया था वो चीज तो नहीं।
समझेगा। फिर उसने कहा कि मैं तो मायूस हो गया था, उसने कहा साहब मैं भी बहुत मायूस था कि वो शायद मौलाना आ ही नहीं, मगर ये आपकी टोपी जो है मेरी टोपी का कि ये हमारे गुजरात के इलाके की नहीं थी, इसलिए हमने आके पूछी क्या है कौन। हमने कहा खैरियत है कि लखनऊ की टोपी ने बचा लिया, अगर कहीं सर पे गुजराती टोपी आती तो पूछते भी जाता, वो पूछते भी जाता, मगर इस टोपी को देखा कि ये नई टोपी लग रही है, वे आकर पूछ लिया। अब मैं भी साहब अब उसको क्या कसूरवार ठहरा, बात तो अपनी ही वाली थी। और मैं ये सोचने लगा पूरे सफर में सोचने लगा कि इस तरह का एबा पहनना न फर्ज है न वाजिब, इस तरह का अमामा रखना न फर्ज है न वाजिब, हाथ में इस तरह का रुमाल लेके चलना न फर्ज है न वाजिब, हाथ में इस तरह की छड़ी लेके चलना न फर्ज है न वाजिब, मगर हमने जब इसको अपनी अलामत बना लिया, छोड़ने का नतीजा ये हुआ कि प्लेटफार्म का चक्कर करना पड़ा। अरे भाई छोड़ना था तो बनाया क्यों, छोड़ना था तो अलामत क्यों बनाया, अब अलामत जब बना लिया तो हम जब छोड़ेंगे तो तुम्हारा ढूंढने वाला भी तुम्हें न पाएगा, तुमको नहीं पहचानेगा और तुम्हें प्लेटफार्म का चक्कर लगाना होगा, तुम्हें बेचैनी और इस तरह के माहौल से गुजरना होगा। यहीं से मैंने सोचना शुरू किया, मेरे जहन और आगे बढ़ा, बात समझ में आ गई कि जो हमारा मुरवजा तरीका है मीलाद शरीफ करने का या कयाम ताजीमी करने का या फातिहा तीजा और चालीसवां करने का, ये फातिहा तीजा न फर्ज है न वाजिब, और इस तरह से मुरवजा अंदाज से जश्न मीलाद शरीफ न फर्ज है न वाजिब, ये कयाम का जो हमारा मुरवजा अंदाज है सलाम पढ़ने का, न ये फर्ज है न ये वाजिब, न तीजा वाजिब न दसवां वाजिब न चालीसवां वाजिब न इस तरह की महफिलें वाजिब न ग्यारहवीं वाजिब न बारहवीं वाजिब न छठी वाजिब, ये न फर्ज है न वाजिब, मगर इस दौर में जब सुन्नियों ने इसको अपनी अलामत बना लिया है, जब इस दौर में जब सुन्नियों ने इसको अपनी अलामत बना लिया है तो अब छोड़ने में भी नुकसान है, अब छोड़ने में भी नुकसान है, अब अगर छोड़ोगे तो लोग क्या समझेंगे इधर वाला है कि उधर वाला है। छोड़ना था अलामत क्यों बना, अलामत बना लिया छोड़ दे क्यों। ये बात दोस्तों इससे सबक और एक बात एक सबक और भी आया कि देखो पहचान सही होनी चाहिए, अगर किसी ने गलत पहचान कराई तो आप उसके पास पहुंच करके भी नहीं पहचाने। मिसाल के तौर पर मुझसे किसी ने अगर पूछा कि मैं मौलाना जलाल साहब से मिलना चाहता हूं, आप मुझे क्या कभी देखा नहीं, कभी देखा नहीं, कभी नहीं देखा, मुझे आप पहचान करा दें। तो मैंने कहा देखो ऐसा है तुम फला जहां चले जाओ, वहां एक साहब तुम्हें मिलेंगे बिल्कुल क्लीन शेप, सर पे उनकी टोपी होगी, अब बड़े अजीबुल जुस्सा होंगे, अब बड़ी जबरदस्त शेरवानी उनके ऊपर होगी, वही उन्हीं को सब मौलाना जलाल के। अब वो आता आकर मौलाना जलाल ही से पूछता कि मौलाना जलाल कौन, इसलिए पहचान वो देख रहा हूं, वो तो क्लीन शेव कर रही, ये तो दाढ़ी वाले, ये तो नहीं हो सकते, ये कोई और है। जो हमको पहचान कराई वो तो और है, ये कोई और है। अब इन्होंने कहा मैं ही हूं, कहा कहीं तो धोखेबाज तो कोई नहीं, ये कोई फराड़िया लग रहा है। देखिए जो असल है उसके पास वो उसे क्यों नहीं पहचान रहा है कि पहले ही पहचान कराने वाले ने गलत तस्वीर बना दी, पहले ही पहचान कराने वाले ने गलत तस्वीर बना दी है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलाम अलैहि या रसूल अल्लाह।
तो इसीलिए दोस्तों तुम्हें भी एक ऐसे महबूब की पहचान कराई जाएगी जब तुम कब्र में जाओ। महबूब की पहचान कराई जाएगी, मन रबों का, मैं दीन का, मेरा रब कौन, तुम्हारा दीन क्या, मैं कपूर फी हाजर वजुल, मैं कुंत कपूर फी हाजर वजुल, इस मर्द के बारे में क्या कहते हो। देखिए पूछने वाले ने कहा इस मर्द के बारे में क्या कहते हो, यानी कहा इस नबी के बारे में क्या कहते हो, इस रसूल के बारे में। अरे इम्तिहान ऐसा थोड़ी दिया जाता कि जवाब उसी को ऐसा इम्तिहान नहीं दिया जाता कि उसी में जवाब हो जाए, कह दिया जाए कि इस नबी के बारे में क्या कहते हो, और क्या कहते हो नबी के बारे में, हम नबी की और क्या कहें। मगर नहीं, सवाल ऐसा होता है कि उसी के अंदर जवाब न मिले। अब उसके बाद जब आप यहाँ गए तो यहाँ कुछ लोगों ने पहचान कराई, अल्लाह के रसूल की पहचान क्या कराई, अरे वो तो हमारी तरह, वहाँ चमकता हुआ चेहरा दिखाई पड़ा, वहाँ चमकता हुआ चेहरा दिखाई पड़ा, तो रसूल के सामने भी तुम तरद्दुद में पड़ रहे हो कि मुल्ला ने तो कुछ और कहा, कोई फरिश्ता होगा, ये कोई और होगा, ये तो वो नहीं है, ये वो नबी नहीं है, हाथ ना आदमी, अफसोस हम नहीं जानते, अफसोस हम नहीं जानते। और अगर पहचान कराने वाले सही पहचान कराई, वो नूरानी चेहरे वाले, वो ताबना पेशानी वाले, वो खूबसूरत दाढ़ी वाले, वो खूबसूरत कदो कामत वाले, देखते ही आप पहचानेंगे यही तो हमारे रसूल हैं, यही तो हमारे नबी हैं, यही तो हमारे हबीब हैं। लिहाजा दोस्तों पहचान भी लेना है तो ऐसे से लेना जो सही पहचान का, ऐसे से ना लेना कि सरकार के सामने भी तुम सरकार को पहचान न सको। इस पूरी गुफ्तगू का खुलासा ये था कि देखो दावा ऊपर का तभी नीचे, अगर तुम मोहब्बत का दावा करोगे खुदा की तो हम यहाँ से चलेंगे कि तुमको औलिया से मोहब्बत है कि नहीं, तुमको सहाबा से मोहब्बत है कि नहीं, तुम्हें अहले बैत से मोहब्बत है कि नहीं, तुम्हें इमाम मुस्तहदीन से मोहब्बत है कि नहीं। जब ये सारी मोहब्बतें तुम साबित कर दोगे हम मान लेंगे तुम रसूल के चाहने वाले हो, तुम रसूल के चाहने वाले हो, और जब तुम रसूल के चाहने वाले हो गए तो हम ये भी मान लेंगे तुम खुदा के चाहने वाले हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व आला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन कमा कभी बोलता हूं मैं तो सल्ली अला। एक तो बात ये थी, और दूसरी बात यह है कि हुक्म कितना कड़ा हमको दिया गया, इतना सा कि हमसे मोहब्बत करते हो तो रसूल की इत्तेबा करो, रसूल की इत्तेबा यानी जैसा रसूल करे वो करो, यही तो मतलब हुआ इत्तेबा, नकल अफाल को कहते, रसूल के फेल की नकल करो, जो रसूल करे वैसा करो, क्या ये हमसे मुमकिन है, परेशानी की बात नहीं है। ऐसी बात तो हुक्म दिया था इत्तेबा का, मैं आप बताऊं एक तो है इताअत और एक है इत्तेबा। इताअत का माना ये है कि जो हुक्म दे वो करो, और इत्तेबा का माना कि जो करे वो करो। तो इताअत का मामला तो कुछ हल्का है, जो हुक्म देंगे वो करेंगे, मगर इत्तेबा का मामला वो बड़ा पेचीदा था। क्या वो मुमकिन, मैं थोड़ी सी तफसील में ले जाऊंगा आपको ताकि आप भी समझे कि ये हुक्म कितना सख्त है। हम किस बात में रसूल जैसी बात करें, हम तो कलमा पढ़ने में भी रसूल की इत्तेबा नहीं कर सकते। क्यों, रसूल का कलमा क्या, रसूल का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, ये रसूल का कलमा। वो तो हम जो पढ़ते हैं वो मोमिनीन का कलमा,
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह किसका करना, ये मोमिनीन का करना, और रसूल का अपना करना क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीअ। ऐ लोगों, मैं तुम सबकी तरफ अल्लाह का रसूल, तो रसूल का करना क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, और मैं खुदा का रसूल हूं, मैं खुदा का रसूल, है कोई पढ़ने वाला, करो इत्तेबा, है कोई कहने वाला, अरे रसूल वाला कलमा अगर तुम पढ़ लो तो काफिर हो जाओ, रसूल जो कलमा पढ़ते हैं, रसूल जो कलमा पढ़ते हैं अगर तुम पढ़ लो तो काफिर हो जाओ, तो कलमा पढ़ने में भी तुम इत्तेबा नहीं कर सकते। नमाज पढ़ने में आइए साहब, एक एक चीज का, हिंदी का, चिंदी, उर्दू का, सुर्दू कर, नमाज पढ़ने में आप इतना करेंगे। मैं एक बात बताऊं, मोटी मोटी बात जो आसानी से आप समझ सकते, मोटी मोटी बात, हम पर आप पर रात दिन में क्या नमाज पढ़ रहे, पांच ही ना, और रसूल पर क्या नमाज फर्ज है, छह, तहज्जुद भी रसूल पर, हम पर जो फर्ज है वो पांच, और रसूल पर फर्ज है छह, तो हमारी नमाज, रसूल वाली नमाज जैसी हमारी नमाज नहीं बन सकी। और अगर आप लिखने नहीं साहब तहज्जुद तो हम भी पढ़ सकते हैं, तहज्जुद तो हम भी, तो सुनो, तहज्जुद तुम पढ़ोगे तो नफल की नियत होगी, और नबी पढ़ेंगे तो फर्ज की नियत होगी, जब नियत बदल गई तो इत्तेबा कैसे, इत्तेबा का तो माना ये जो रसूल की नियत हो गई, तेरी भी नियत, आप सोचे। और दूसरी बात क्या है, ये तो एक हकीकत की बात है, मगर सरकार भी हमारी कमजोरी को जानते हैं और समझते हैं कि ये हमारी नमाज जैसी नहीं पढ़ सकता, तो सरकार ने हमें हुक्म दिया, सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम नमाज वैसे पढ़ो जैसे मुझे तुम पढ़ता हुआ देखो, यानी मेरे अपने देखने में लगा दिया, यानी जैसी मेरी नमाज है वैसी पढ़ो, यही कहा, जैसी मेरी नमाज है वैसी पढ़ो, ये नहीं कहा, ये तो कोई कर भी नहीं सकता, बल्कि जैसा देखो तब तुम क्या देखोगे, कयाम देखोगे, बैठना देखोगे, सजदा देखोगे, क्या सुनोगे, तस्बीह सुनोगे, किरात सुनोगे, उठना बैठना देखोगे, यही तो देखोगे ना, देखने सुनने की चीजें यही सब तो हैं, तो इतने ही तो कर सकोगे ना, मगर नबी की जो दिल की कैफियत, नबी का खुशू, नबी का खुशू, नबी की कैफियत नियाज, नबी की महबीयत, अगर वो तुम्हारे लिए लाजिम होती तो कभी नमाज पढ़ सकते, तो नबी ने कितनी आसानी की कि बस जितना देखो वो करो, और अगर मेरी वाली तू नमाज पढ़ने का चाहेगा तेरा पिता पानी हो जाएगा, कभी तू मेरी वाली नमाज नहीं पढ़ सकता, मेरे पास मेरा खुशू कहां से आएगा, मेरा खुशू कहां से आएगा, मेरी महबूबियत कहां से आएगी, मेरा इस्तेकरार कहां से आएगा, और जलवे हक में जो मेरा मुशाहिदा है वो मुशाहिदा तुझे कहां मिलेगा, मुशाहिदा कहां से मिलेगा, और तेरे अंदर वो कुवत कहां से आएगी कि नमाज में जन्नत भी देख रहा है, वहां का तसर्रुफ भी कर रहा है, ये चीज तू कहां से लाएगा, तेरी नमाज, हम रसूल वाली नमाज तो पढ़ ही नहीं सकते, तो नमाज पढ़ने में भी हम रसूल की तरह नहीं, कलमा पढ़ने में भी हम रसूल की तरह नहीं, रोजा रखने में, तो सुनो, हम लोग तो रोजे के आदी है ना, रमजान शरीफ में जब आता है तो क्या होता है, सेहरी भी है इफ्तार भी है, सूरज डूबे तो खाओ और सुबह होने से पहले खाओ, खाना ही खाना,
रात भर खाते रहो कोई करवा ले कोई करवा ले। मगर सुनो, नबी एक रोजा रखते थे जिसका नाम है सौमे विशाल। सौमे विशाल, सौमे विशाल क्या? रोजे पे रोजा, रोजे पे रोजा, रोजे पे रोजा, न इफ्तार न सहरी, मुसलसल रोजे पे रोजा। सहाबा ने सोचा कि नबी ऐसा कर रहे हैं तो हम भी कर। हम ये करना चाहते हैं कि जो काम सहाबा ना कर सके वो हम क्या कर पाएंगे, जो काम सहाबा ना कर सके। अब रोजे पे रोजा ये सौमे विशाल जब शुरू किया तो सहाबा के चेहरे पर नकाहत आई, जाहिर है कि मुसलसल। अरे भी मैं आपको बताता हूं कि गर्मियों के मौसम में माशाल्लाह आपको खा पी करके दूर होता रहते हैं ना, खाने पीने में कोई कमी नहीं होती और बड़ी इजाजत भी रहती है, चाहे बकदरे बादाम खाओ चाहे बकदरे गोदाम खाओ, मगर इतना ना खाना कि मौत के करीब चले जाओ, जिसको हजम कर सको वो खाओ है। इतना खा पी करके तो बाहर में जरा चेहरा देखो रोजादारों, ऐसा लगता है कि क्या नकाहत आ गई इतना खाने पीने पर, क्या हालत होती है चेहरे की। और अगर कहीं हमारे इंडिया की गर्मी से आपको पाला पड़ गया जनाब वाला, हालत खुश हो जाए, जुबान सूख जाती है इतना खाने पीने के बाद, तो अल्लाह के रसूल रोजे पे रोजा, रोजे के रोजा, न चेहरे का कोई नकाहत, न कोई कमजोरी है, न इबादत के अंदर कोई काहिली है। आप ख्याल करते चले जाए, सोचते चले जाए। सहाबा ने जब सोचा तो सहाबा जिनकी ख्वाब बहुत मजबूत थी, रूहानी ताकत बहुत बड़ा की थी, मगर वो भी मुजमहिल हो गए। तो सरकार ने पूछा क्या हाल है, क्या हाल है? तो हुजूर आपने सौम्य विशाल किया, हमने नहीं किया। अरे अगर हम लोग भी सौम्य विशाल शुरू कर देना तो 3 दिन में सभी का विशाल हो जाए कोई रहे ना। तो सरकार क्या करते हैं, अय्युकुम मिस्री, या तुम मेरी तरह हो, चले हो नकल कर रहे, लस्तु काहदिन मिनकुम, मैं तुम में जैसा नहीं हूं, अभी तो इंदा रब्बी युत्इम रब्बी यस्की, मैं अपने रब के यहां शब्बाश होता हूं वो मुझे खिलाता भी। तुम मेरी नकल करने चले हो, वो मुझे खिलाता पिलाता है। दोस्तों यहां पर मेरा जहन एक दूसरी बात की तरफ चला गया कि चल के रसूल से पूछे, अल्लाह के रसूल आपका खुदा क्या खिलाता क्या पिलाता है? इसलिए कि खलबत और जल्लत वाले देख रहे हैं कि आप कुछ खाते पीते नजर नहीं आते। खदीजतुल कुबरा से पूछो, आयशे सिद्दीका से पूछो, हजरत उम्मे सलमा से पूछो, अज़वाज मुतहरा से पूछो, क्या नबी कुछ अंदर छुपके खा लेते हैं, फिर कुछ छुपके खा लेते हैं? नहीं, किसी ने खाते हुए नहीं देखा। बाहर वाले महरम असरार महरम राज सिद्दीक अकबर से पूछो, क्या कभी खाते देखा? नहीं। तो ऐ महबूब आप क्या करते हैं, क्या खिलाते हैं? तो दोस्तों बात कुछ और है। मैं यहाँ एक बड़े नुक्ते की तरफ आपके जहन को ले जाना चाहता हूँ कि खुदा ने हमें जिस्म दिया है और खुदा ने हमें रूह दिया है। खुदा हमारे रूह का भी रब है, जिस्म का भी रब है। रूह का भी खालिक है, जिस्म का भी खालिक है। रूह का भी मालिक है, जिस्म का भी मालिक है। रूह का भी राजिक है, जिस्म का भी राजिक है। खुदा दोनों को रिस्क देता है। रूह को भी रिस्क की जरूरत है, जिस्म को भी रिस्क की जरूरत है। तो खुदा मगर दोनों का रिस्क अलग अलग है। जिस्म के रिस्क से रूह की परवरिश नहीं होती और रूह के रिस्क से जिस्म की परवरिश नहीं होती। ये रोटी बोटी ये जिस्म की गजा है, खाते रहो मगर इससे रूह तवाना नहीं होती। और जिक्र इलाही तस्बीह रब्बानी ये रूह की गजा है, ये रूह की गजा है। तो तस्बीह रब्बानी और रूह और जिक्र इलाही करने वाले की रूह तवाना होती है, जिस्म कमजोर हो जाता है। जिस्म कमजोर हो जाता है, रोटी बोटी वाले का जिस्म तवाना होता है, रूह कमजोर हो जाते हैं। मगर अल्लाह के रसूल की शान ये है, शान ये है कि एक ऐसा
तस्वीर है जिसपे रसूल की दशा है। मलाइका की दशा क्या है? तस्वीर रब्बानी। फरिश्तों की दशा क्या है? तहलील रब्बानी। तस्वीर और तहलील उनकी दशा है। तो मलकूती शान पैदा होती है जिसमें रसूल में और वो सरापा रूहानी होता है और आयने रूह बन जाता है। तो जो जिक्र करते हैं उससे रूह भी तवाना है, जिस्म भी तवाना है, रूह भी तवाना है, जिस्म तवाना। तो जब तुम में ये बात है ही नहीं तो तुम नकल क्या करो? बात समझ में आ रही है कि रोजे के मामले में भी तुम रसूल की नकल नहीं कर सकते। अच्छा लुत्फ की बात और सुना दू। हजरत आदम से क्या कहा? हजरत आदम से कहा, ए आदम, अपनी सोजा के साथ जन्नत में रहो और बेरोक टोक जो चाहो खाओ, बेरोक टोक जो चाहो खाओ। यानी हजरत आदम की जिम्मेदारी क्या थी? खुद भी खुद चाहो फिर खुद खाओ, चाहना भी तुमको है खाना भी तुमको, जो चाहो वो खाओ। तो चाहेंगे भी हमें और खाएंगे भी, हम भी जब जन्नत में होंगे इंशाअल्लाह। तुम्हारा कष्ट ही अनुभव, जो तुम्हारा नफ्स चाहे वो खाओ। तो चाहना भी हमको है खाना भी हो, मगर महबूब की शान क्या है? अरे महबूब, तुम्हें चाहने की भी मैं जहमत नहीं देता, जो मैं चाहूंगा खिलाऊंगा, जो मैं चाहूंगा वो खिलाऊंगा, खुदा चाहेगा खुदा खिलाएगा। तो रोजे में भी तुम रसूल की तरह नहीं हो सकते, नमाज के मसले में भी तुम रसूल की तरह नहीं हो सकते। अब रहा हज का मामला, हज का मामला, तो हज का तो मामला ऐसा है ना कि इसमें भी आप रसूल की तरह नहीं हो सकते। रसूल के लिए तो कुछ बहुत मसाइल की छूट है, मगर मैं एक बात पूछता हूं कि हज करने वाले जब हज करते हैं तो जाकर हजरे ऐसा को गोसा देते हैं? गोसा देते, अरे जिसका होट नहीं पहुंचता वो हाथ लगा देता होगा, हाथ नहीं करता तो छड़ी लगा के चूम लो, ये नहीं तो इस्तेलाम कर लो, इशारा कर लो, इशारों को चूम लो। सबका सवाल एक ही है। जो लोग जाकर झींगा मुश्ती करते हैं, धक्के खाते हैं, धक्के देते हैं, वो गलत काम। मगर क्या है, जज्बा। अब जज्बे को कैसे कंट्रोल कराया जाए? उसी जज्बे में जाके धक्के खाते हैं, उसी जज्बे में अपने को हला कर देते हैं। मगर हुक्म तो यही है कि आसानी से मिले तो गुस्सा दो, वरना इस्तेलाम करो, आगे बढ़ जाओ। यहां का अदब तो यही है। खैर, तो अब हम आपसे पूछ हैं एक बात, ये बताओ आप हजरे असमत को चूमते क्यों हैं? तो आप क्या जवाब देंगे कि अल्लाह के रसूल ने गोसा दिया, यही तो जवाब था। और सिर्फ हजरे असमत के बारे में, किसी भी रुकन के बारे में हम पूछें कि आप ऐसा क्यों करते हैं? अल्लाह के रसूल ने किया। हम पूछें अरफात में आपने मगरिब की नमाज क्यों छोड़ दी? अल्लाह के रसूल ने छोड़ा। मुस्तफा में आपने मगरिब की कसा को आधा क्यों पढ़ा? अल्लाह के रसूल ने पढ़ा। रबी जमा अल्लाह के रसूल। अब आप अपनी हर बात की दलील अल्लाह के रसूल काम है, तो गोसा क्यों दिया? अल्लाह के रसूल ने दिया, तो आपके गोसा देने की वजह क्या है? नबी कामल। अब नबी से पूछो उन्होंने क्यों दिया। आपकी बात तो समझ में आ गई कि आप इसलिए कर रहे हैं कि नबी ने दिया, तो ये बात आपकी पक्की। आप इसलिए चूम रहे हैं कि नबी ने चूमा, अब नबी से पूछो उन्होंने क्यों गोसा दिया, तो नबी की वजह अलग हुई, तुम्हारी वजह अलग हुई, तुम्हारे गोसा देने वाली वजह अलग और नबी के गोसा देने की वजह अलग। जब वजह अलग अलग हो गई तो इत्तेबा कहां? फिर तुम्हारा गोसा नबी की तरह कैसा हो गया? जब वजह अलग अलग हो गई, इत्तेबा तो कब है कि वही वजह नबी की भी हो, वही वजह आपकी भी हो। मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा कि नबी ने क्यों गोसा दिया, मैं सिर्फ समझाने की बात कर रहा हूं कि वो और वजह है जिस वजह से नबी ने दिया, और आप जो दे रहे हो वो और वजह है। तो आपके अमल की वजह हो, नबी के अमल की वजह हो। नबी अगर सवारी पर भी तवाफ करें तो कर सकते हैं, ऊंट पे तवाफ हम आप नहीं कर सकते।
तो मालूम हुआ कि हज के मसले में भी आप नबी की तरह नहीं है। जकात वाला मसला ले लीजिए, हमने कहा ना हिंदी का चिंदी उर्दू का सुन्नू करना, जकात वाला मसला ले लीजिए। तो जकात का मसला तो बहुत बहुत आसानी से मैं आपको समझाऊंगा। हम पर जकात फर्ज है ना, अगर हम साहिब निसाब हो, जो साहिब निसाब है हम पर फर्ज है। और साहिब निसाब आदमी बनता कितने में? 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी। ये वो जो तहकीक है जिस पर फतवा है, मैं वो बता रहा हूं, और मसले के हनफी के मुताबिक। तो 7.5 तोला चांदी, ये 52 तोला चांदी और 7.5 तोला सोना आपके पास हो, उसको साल गुजर जाए तो आप पर जकात है, यानी उसका 40वां आप निकालो। ये फर्ज है, ऐसा फर्ज है कि इस फर्ज का इनकार करो तो काफिर हो जाए। मगर नबी की शान बता दें, अगर पहाड़ के बराबर भी नबी पास सोना हो तब भी उनको जकात फर्ज नहीं। अरकान इस्लाम में हमारे लिए जकात भी है, नबी के लिए जकात फर्ज ही नहीं। नबी पर जकात, तो जकात के मसले में भी हम नबी की तरह नहीं बन सके ना, इसलिए तो फर्ज ही नहीं। अब आप ये पूछे कि नबी पर जकात देना फर्ज नहीं क्यों? भाई जकात देना तो कोई ऐब की बात नहीं है, लेने में कहा जा सकता है। तो जहां तक लेने की बात है, नबी ने तो बड़ा सख्त इंतजाम किया कि आपने औलाद को भी लेना हराम बताओ। सैयद को, अहले बैत को, बल्कि हाशमी घराने को जकात देना हराम, और अगर आपने दिया तो आपकी जकात अदा नहीं होगी, और चाहे वो कितना ही गरीब क्यों ना, कितना भी गरीब हो, चाहे वो एक वक्त का लुकमा उसके पास ना हो, मगर आप जकात उसे नहीं दे सकते। सख्ती का आलम यह है कि अगर कोई मर रहा हो और लुकमा हराम के सिवा जान बचाने की कोई गुंजाइश ना हो, तो उसको इजाजत है कि लुकमा हराम खा के अपनी जान बचा ले। इतनी चाहे मुस्तक जो हालत इस तरह है। मगर सैयद जो है अगर मर रहा हो तो भी अपने जान बचाने के लिए भी जकात नहीं खा सकता। इतना बचाया, इतनी सख्ती के साथ क्यों नहीं खा सकता? इसलिए जो जकात देने वाला गया अपनी जकात देने के लिए, तो 40वां ही तो लेके गया ना, यानी 40 रुपये उसके पास है तो एक ही तो दे रहा ना, और उसके जेब में 39 पड़े हुए हैं, तो असल में उसको दर्द है क्योंकि नबी की आल को तो सदका देने आया, 39 तेरे जेब में पड़े हुए हैं, उसमें से नहीं खिला तू जकात, तो बज़कात नहीं खाएगा, मर जाएगा, मगर कयामत में तुझे जवाब देना होगा कि तू दे सकता था क्यों नहीं दिया उसने। ये बैठ है, ये बैठे रसूल वाले हैं, ना बैतुल्लाह को ज़कात दी जा सकती है, ना अहले बैत को ज़कात दी जा सकती है, इतना सा। मगर वो देने की बात है ना, कि ले नहीं सकता, मगर सैयद को देना पड़ेगा। अगर सैयद साहिब निसाब है तो ज़कात उसे देना पड़ेगा, तो देने में क्या हर्ज था? तो अगर नबी भी देते तो हर्ज क्या? लेने में जितनी सख्ती करो तो ठीक है, अगर नबी देते, नबी ने तो अपने आल पर हराम करके दुनिया की जुबानों को बंद कर दिया। अब किसी में जुरत ये नहीं है कि नबी कहे कि नबी ने जकात फर्ज करके अपने घर वालों का इंतजाम कर लिया, अपने घर वालों का इंतजाम कर लिया, जकात फर्ज किया, घर वालों को लेना जायज करार दे दिया। अब सारी उम्मत की दौलत घर ही में चली जाएगी, उम्मत वाले तो सोचेंगे जकात भी अदा हो रही है, आले रसूल की खिदमत भी हो रही है, दो दो फायदे मिल रहे हैं। तो नबी ने ऐसा बंद किया कि जकात का रुख नबी के घर की तरफ हो ही नहीं सकता, जकात का रुख नबी के घर की तरफ हो ही नहीं सकता। मगर बात फिर वही है, बात लेने और देने की। तो दोस्तों,
नबी अगर जकात दे तो किसको दे। अभी इस फलसफे को आप समझने की कोशिश करें, इसलिए कि जकात जो है काफिर को तो दी नहीं जा सकती, मोमिन ही को दी जाएगी ना, मोमिन को दी जाएगी, और ऐसे को दी जाएगी कि जिसको आप दे दें आपकी मिल्कियत से वो निकल जाए। क्या मतलब? आप अपने गुलाम को जकात नहीं दे सकते, वो शरई गुलाम जिसका वजूद तकरीबन खत्म हो चुका समझा, मगर वो शरई गुलाम को आप जकात नहीं दे सकते। क्यों? इस गुलाम के आप मालिक और गुलाम के मालिक भी मालिक, तो उसको अगर आप देंगे तो जो दिया उसके भी मालिक ही रहे। ऐसे को दो कि मिल्कियत से आपकी निकल जाए, तब सरकार होगी ना। ये थोड़ी कि एक पेटी में से निकालो दूसरी पेटी में डाल दो, एक अच्छी खूबसूरत पेटी से निकालो एक टूटी हुई पेटी में डाल दो, बेचारी गरीब है। ऐसे जकात नहीं होगी, अपनी मिल्कियत से निकाल दो। तो अब सवाल ये है कि नबी जकात दे तो किसको दे, वो कौन है जिसके मालिक नबी नहीं, वो कौन है जिसके मालिक और जिसके माल और मता के मालिक नबी नहीं। तो सुनो, हर नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी मोमिनीन की जान से ज्यादा मालिक है, तो वो तुम्हारे भी मालिक है, तुम्हारे माल के भी मालिक है। तो अगर वो तुमको दे तो नबी की मिल्कियत से तो नहीं निकलता, नबी की मिल्कियत से नहीं निकलता, वो इस गुलाम के भी मालिक है, इसके माल के भी मालिक है। तो जब उनसे कोई लेने ही वाला नहीं तो उन पर फर्ज क्यों किया जाए? जब नबी से कोई सरकार लेने ही वाला नहीं है तो नबी को फर्ज क्यों किया जाए? कहने की बात यह है कि मसला के जकात में भी तुम नबी की तरह नहीं हो सकते। ये सब तो इबादतों का जिक्र था, किसका जिक्र था? अब मामलात में आप क्या होंगे नबी की तरह? क्यों? नबी के लिए कोई छूट नहीं, एक वक्त में चार से ज्यादा भी शादियां कर ले, और नबी की 11 शादियां तो साबित है और एक वक्त में 9 साबित। नबी के लिए छूट नहीं, तुम्हारे लिए अदल इंसाफ कायम कर सको तो 4 से ज्यादा नहीं, पाबंदी है ना, नबी पर कोई पाबंदी नहीं। तो क्या शादी के मामले में आप नबी की नकल कर सकते हैं? चलो और आगे बढ़ो, नबी की विरासत नबी के बाद बटने वाली नहीं, बटने वाली नहीं, और तुम्हारी विरासत बटेगी। नबी छोड़ जाए तो उनकी विरासत नहीं बटती, कोई वारिस नहीं होगा। नबी का अगर कोई वारिस है तो वो है जो आलिम दीन है, तो वहां इल्म की विरासत बढ़ती है, दौलत की विरासत नहीं बढ़ती, नहीं बढ़ती। वैसे उलमा ने नुक्ता बताया कि नबी की बीवियां दूसरी की शादी में इस, अच्छा हाँ वो भी मसला कि आपकी बीवियां आपके विसाल के बाद दूसरे से निकाह कर सकती, मगर नबी के अज़वाज पाक नबी करीम के पर्दा फरमाने के बाद भी दूसरे से निकाह नहीं कर सकती। तो मालूम हुआ कि इसमें भी आप नबी की तरह नहीं नहीं कर सकती। और उसमें नुक्ता यह है कि जो मरता है उसकी बीवियां दूसरे की निकाह में जाती है, और जो जिंदा है जिंदे की ना बीवी दूसरे की निकाह में जा सकती है, ना उसकी वरासत बढ़ सकती है, ना उसकी वरासत बढ़ सकती है। और नबी जाने के बाद भी उसी जिस्मानी जिंदगी के साथ जिंदा, उसी जिस्मानी जिंदगी के साथ जब जिंदा है तो उनके अजवाज मुतहरात जो हैं, न उनकी शादी दूसरे से हो सकती है, न वरासत बढ़ सकती है। अब इस मसले में भी आप कहीं ये ना सोचें अभी कैसे कह दिया, जिंदा है, मैं आप ही से फैसला कराऊंगा। जब आदमी की रूह निकाली जाती है ना, तो कहां रखी जाएगी? आलम बरजख। और बरजख में कहां रखी जाएगी? रूह का जो मुकाम होगा उसके मुनासिब कोई जगह, कोई आला इंजीन पर होगा, कोई असफलुस्साफरीन, जैसी रूह होगी जैसी रूह होगी। तो मगर यह है कि उसके शान के लायक होना, तो वो जगह का ये तो बिल्कुल सीधी बात, रूह जैसी उसके शान के लायक जगह होनी चाहिए। अब मैं आपसे पूछता हूं कि जब नबी की रूह निकाली गई तो आलम बरज़ख में नबी के शान के लायक जगह कौन है?
जन्नत, जन्नत पे तो नबी के गुलाम रहेंगे। सबसे ऊंची जगह आर्श, वहां तो नबी का कदम पहुंचा। वो जगह तलाश करो जो रूहे मोहम्मदी के लायक, वो जगह तलाश करो जो रूहे मोहम्मदी के लायक हो। तो खालिक कायनात में रूहे मोहम्मदी के लायक सिर्फ जिसमें मोहम्मदी हो रहा है, रूहे मोहम्मदी के लायक सिर्फ जिसमें मोहम्मदी हो रहा है। फरिश्तों जिस जिस्म से निकाला था वही पहुंचा दो, वही पहुंचा दो। इस रूह के लायक उससे बेहतर कोई जगह नहीं है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरदा बि अन तुसल्ली अलैह। समझ बात आ गई कि तुम मामलात में भी रसूल की तरह नहीं। अब चलिए जनाब, अब सोचो एक बात बताओ, जब इबादात में रसूल की तरह नहीं, यहां तक कि कलमा पढ़ने में रसूल की तरह नहीं, मामलात में भी रसूल की तरह नहीं, तो मोजजात में क्या होगा, कमालात में क्या होगा? जब नबी मेराज के लिए जा रहे होंगे तो क्या पीछे दौड़ोगे? जब नबी कंकरियों से कलमा पढ़ा रहे होंगे तो आप किससे कलमा पढ़ाएंगे? जब नबी चांद के टुकड़े कर रहे होंगे, जब नबी सूरज को पलटा रहे होंगे, जब नबी जानवरों से सजदा करा रहे होंगे, जब नबी दरख्तों से इताअत करा रहे होंगे, तो मोजज़ात तो कमालात में आप कैसे हो सकते, नबी के साथ कैसे हो सकते हैं? यहां से वहां तक देखो, गैर नबी नबी की तरह नहीं हो सकता। मैं इसलिए इतनी वजाहत कर रहा हूं ताकि अगर कोई ये कहे कि हम नबी की तरह है तो पूछना किस बात में नबी की तरह, किस बात में तुम नबी की तरह हो? जरा नबी वाला कलमा पढ़ के सुना दो, नबी नमाज पढ़ के दिखा दो। ये नहायत ही बदतमीजी की बात है। गैर नबी नबी की तरह नहीं हो सकता। मैं आपको बता दूं, नबी और गैर नबी का एक मोटा सफर बता दूं। देखो, हो सकता है कि कोई ये कहे, मैं आपसे पूछूं कि नबी और गैर नबी में क्या फर्क है? नबी गोया बादशाह और गैर नबी उसकी रहा भी एक बहरा आपकी सोच, यही आप यू कहें कि नबी कमांडर इन चीफ है, गैर नबी उसके मुकाबले में सिपाही है। ये यूं कह सकते हैं कि नबी आलिम है, गैर नबी उसके मुकाबले में जाहिल है। इस तरह का फर्क आप बता सकते हैं, मगर ये फर्क गलत है। क्यों? इसलिए कि जाहिल मेहनत करे तो आलिम हो सकता, सिपाही तरक्की करे तो सिपाही सालार हो सकता है, रियाया तरक्की करे तो बादशाह बन सकती है, और गैर नबी नाक रगड़ के मर जाए नबी नहीं हो सकता। किसी रियाजत, किसी मुजाहिदा, किसी मेहनत, तो नबी और गैर नबी के उम्र फर्क जैसे है जैसे इंसान और जानवर गधा, इंसान और गधा, गधा कितनी भी तरक्की करे गधे ही रहेगा, इंसान नहीं बनेगा, इंसान कभी नहीं बन सकता, जानवर कितनी भी तरक्की करे जानवर ही रहेगा। तो नबी गैर नबी का ये फर्क आप देखते चले जाए। आप किस चीज में नबी की इताअत करेंगे, कैसे इत्तबा करेंगे, है कोई शक? मगर कुरान कह रहा है इत्तबा करो मुशीनों पर। क्या करो? इत्तबा करो, नबी की बात मानो, मानना फर्ज है। मुश्किल में फंस गए ना कि हम जब गौर करते हैं तो किसी बात में तो हम इत्तबा कर नहीं पाते, करें कैसे? तो वहीं से समझा कि भाई इत्तबा का माना ये मत समझ लेना जैसा नबी करे वो करो, बस इतना समझ लो जो वो कराए वो करो। इत्तबा, इत्तबा का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया गया है कि इताअत में मुनाफिकत भी हो सकती है और इत्तबा में मोहब्बत भी रहती है। जब कोई किसी की नकल करता है तो जब पहले पसंद करता है फिर पीछे चलता है, तो इत्तबा में चूंकि पसंद का पहलू होता है इसीलिए इत्तबा का लफ्ज लाया गया है। मकसद ये है अतीउर रसूल, रसूल तुमको जो करने के लिए दें जैसा बताएं वैसा करो, ये सीधा सा मुख्तसर सा सच जवाब। मगर जो रसूल कहे उसे करना, रसूल कहे। दोस्तों, मैं आपको आलम ख्याल में दो मुकाम पर ले जाऊंगा कि रसूल ने कहा करो
और जिससे कहा उसने कहा मैं नहीं करता। आप भी हैरान कि वो कौन था कि रसूल ने कहा करो, वो कहा नहीं करता, नहीं करता। उसमें एक है सिद्दीक अकबर और एक है अली मुर्तजा। वाकया निगारी नहीं करूंगा और आप मुतमिन रहें कि मेरे सामने घड़ी मगर इस ढंग से रखी हुई है कि उस पर ट्यूबलाइट की रोशनी पड़ती है, मुझे वक्त दिखाई नहीं दे रहा। तो बड़ी हुनरमंदी के साथ उसको सेट किया गया है। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بي انت صلي على بات چل رہی تھی ایک ہے صدیق اکبر اور ایک ہے علی مرتضی رسول کہتے ہیں کرو کہ نہیں کرو واقعہ کیا ہے صلح حدیبیہ کا موقع سہیل ابن عمر عطاشی صلح کا کمشنر بن کر آیا ہوا اور صلح کی تحریر تیار کی جا رہی تھی اللہ کے رسول نے ہمیشہ امن و شانتی کا پیغام دیا صلح و مصالحت کی حوصلہ افزائی کرنے اور اس میں لکھا کہ یہ صلح کس کے بیچ میں رہی محمد الرسول اللہ سہیل ابن عمر عطاشی نے اعتراض کیا نہیں یہ لفظ نکالیے یہ لفظ نکالیے اس لیے کہ ہم رسول مان لیں تو جھگڑا کس بات لکھیے محمد ابن عبداللہ اور تحریر تیار کر رہے تھے علی مرتضی سرکار کی عادت کریمہ تھی کہ اپنے ہاتھ سے لکھتے نہیں خطوط بادشاہوں کو بھیجے لکھوا رکھے کاتبان رہی تھے وہی لکھا دیا کرتے یہ بھی سلسلہ ہوئی سرکار نے سوچا لفظی بحث میں سلح جیسی اہم بات کو نظر انداز نہیں کہہ سکتا میں محمد الرسول اللہ بھی ہوں محمد ابن عبداللہ بھی بات تو سچی ہے کالی مٹا دو رسول کا حکم مٹا دو علی گڑھ نہیں مٹا والله لا ارجو قربتا رکھ دیا قسم خدا کی میں دار کا نام کبھی نہیں مٹا سکتا میں اپنے ہاتھ سے نہیں مٹا سکتا انکار کیا نبی نے حکم دیا انہوں نے انکار کیا کہیں گے انکار کیا کہیں گے پھر نبی نے کیا کیا خود قلم دیا اپنے ہاتھوں سے مٹایا اپنے ہاتھوں سے لکھ دیا یہ پہلی تحریر جو نبی لکھ رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے اچھا ہوا کہ سیرت نبویہ میں ایک ایسا واقعہ بھی نظر آیا جس میں نبی قلم چلاتے ہوئے نظر آئے ورنہ کہیں مستقبل کا پاگل انسان یہ نہ کہہ دیتا کہ نبی کو لکھنا نہیں آتا تھا تاریخ میں ایک ایسی بھی گواہی ہونی چاہیے تھی خیر مٹا دیا مگر انکار کیا کہ نہیں دوسرا انکار دکھا دوں گے صدیق اکبر نبی کسی قوم میں صلح کی غرض سے جاتے صلح کرانے کی غرض آنے میں تاخیر ہوئی نماز کا وقت شروع ہو گیا مؤذن نے اذان دی مکبر نے تکبیر کہی صدیق اکبر کو آگے بڑھا دیا آپ نے نماز پڑھانے لگے نماز پڑھا ہی رہے تھے کہ نبی آ گئے آئے تو پیچھے صحابہ نے تالی بجائی انہیں خبر دے رہے کہ نبی آ گئے حالت نمازی میں صدیق اکبر پیچھے ہونے لگے جب ہونے لگے تو نبی کہتے نہیں کھڑے رہو وہیں کھڑے رہو نہیں رکے پیچھے پیچھے آ گئے اور اس کے بعد نبی آگے بڑھتے ہیں اب دیکھیے دونوں جگہ
वहां दोनों अमल ने इनकार कर चुके। हजरत अली ने भी अपने अमल से इनकार किया, सिद्दीक अकबर ने इनकार किया, और जानते हो कि इनकार का नतीजा क्या होता है? इनकार का नतीजा, इबलीस ने भी खुदा के हुक्म का इनकार किया था, इबलीस ने खुदा का हुक्म का इनकार किया था। चलो इन बुजुर्गों से अर्ज करें, हुजूर आप क्या मजहब कर रहे हैं? खुदा का हुक्म का इनकार इबलीस ने किया और आप भी कर रहे हैं, ये रसूल के हुक्म का इनकार कर रहे हैं? तो जवाब देंगे, सुनो, दोनों इनकार का मिजाज अलग अलग है, दोनों इनकार की हकीकत अलग अलग है। अबा बस तक बना, उसने इनकार किया, अपनी बड़ाई चाही, हमने इनकार की अपनी गुलामी चाही, हमने इनकार किया अपनी गुलामी चाही। इबलीस के इनकार ने इबलीस को मंदूक कर दिया, और सिद्दीक अली के इनकार ने महबूब बना दिया, सिद्दीक अली के इनकार ने महबूब बना दिया। और वाकई हजरत सिद्दीक अकबर ने भी वजह बताई, जब पूछा गया ए अबू बकर, मैंने कहा था पीछे क्यों हो गए, जब मैंने कहा था पीछे मत हो तो पीछे क्यों हो गए? जरा सा आप देखो कि क्या शान वाले थे। देखो तो वो इनकार किया, मैं एक बात और बता दो, वो नमाज पढ़ रहे थे ना, नमाज की हालत में आए तो नमाज में रसूल का तस्वूर आया कि नहीं? इमाम की भी नमाज में आया, इमाम के भी जहन में आया, मुक्तदियों के जहन में आया, और ताली बजाई। तुम्हारे यहां कोई आए ताली बजाओ, देखें तुम्हारी नमाज का क्या हशर होगा। जो तुम्हारा इमाम की जरूरत है कि पीछे हटे, आया करे अल्लामा हुआ करे, जो बाद में आए पीछे पढ़ो, अल्लामा हो मुहद्दिस हो मुफस्सिर हो हुआ करे, बाद में आया तो पीछे पढ़ो, क्या समझे है जुरा। मगर यहाँ किसी की नमाज नहीं टूटती, नबी के तसव्वुर से, नबी के ख्याल से, नबी के अदब से, नबी की तासीम से नमाज मुकम्मल होती है, टूटती नहीं है। नमाज मुकम्मल होती है, टूटती नहीं है। और इससे ज्यादा वाले बात बताऊं, वो वाकया याद होगा ना कि नबी सजदे में है, इमाम हुसैन पुश्त पर, इमाम हुसैन पुश्त पर है, तो नबी ने सजदा लंबा कर दिया, नबी ने बेटे की मोहब्बत में सजदा लंबा कर दिया, सर नहीं उठाया, जब तक हुसैन नहीं उतर गए सर नहीं उठाया, सर नहीं उठाया। अब अगर इस वक्त मुझसे पूछो कि नबी ने सर क्यों झुकाया, मैं कहूंगा खुदा के लिए, और क्यों नहीं उठा रहे हैं हुसैन के लिए, क्यों नहीं उठा रहे हैं हुसैन के लिए? तो सजदे खुदा में हुसैन का ख्याल आया कि नहीं आया? इबादत में हुसैन की राहत का ख्याल, हुसैन के सुकून का ख्याल। तो अब बताओ नबी की नमाज हुई या नहीं हुई? नबी की नमाज हुई कि नहीं हुई मुझे बताओ। जब नवासे के तसव्वुर से नाना की नमाज नहीं जाती, तो नबी के तसव्वुर से उम्मती की नमाज कैसे चली जाएगी? और ये मुमकिन ही नहीं कि तुम नमाज पढ़ो और नबी का ख्याल ना आए, ये मुमकिन ही नहीं कि अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी कहो और नबी का तसव्वुर ना आए, ये मुमकिन ही नहीं। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन कहो और मुहम्मद व आले मुहम्मद का तसव्वुर ना आए, ये कैसी नमाज है, ये कैसी नमाज है जिसमें नबी का तसव्वुर ना आए? नामुमकिन है दोस्तों। तो नबी के तसव्वुर से नमाज को अजमतें मिलती हैं, नमाज मुकम्मल हुआ करती है। आप गौर करते चले जाइए, सिद्दीक अकबर का भी अंदाज देखिए, उस वक्त के मुक्तदियों का अंदाज देखिए, वो भी नमाज के नबी के तसव्वुर से अपनी नमाज को मुकम्मल कर रहे हैं। तो इनकार किया महबूब बन गए, इनकार किया तो मुनकिर का इनकार और होता है, चाहने वालों का इनकार और होता है। इसीलिए मैं कहता हूं मोहब्बत बहुत खुशनसीब है,
मोहब्बत बहुत खुश नसीब है, माने तो आगे बढ़ती है, इनकार करे तो भी आगे बढ़ती है। मोहब्बत में मान जाओ तो इनकार के, ना मानो जो भी लागे, तो मोहब्बत का मामला ही कुछ बड़ा निराला है। तुम तहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, तुम मेरी इत्तेबा करो, मेरी पैरवी करो, जैसा मैं कहूं वैसा करो, चाहे तुम समझो चाहे ना समझो। ये नहीं कि बस समझ के नमाज पढ़ोगे तभी नमाज होगी, ऐसा नहीं है, समझो चाहे ना समझो। आप बांग्लादेश से आए हैं, बंगला जुबान आपकी होगी ना, क्या नमाज भी बंगला पढ़ते हैं? जुबान जो आपकी बंगला और आप पढ़ते हैं नमाज अरबी में, समझते कुछ भी नहीं, समझते कुछ भी नहीं और पढ़ते हैं अरबी में। अरे भाई क्या उस अरबी को आप बंगला नहीं कर सकते? सूरह फातिहा तर्जमा कर डाली बंगला, दो चार सूरतों का तर्जमा कर डाली, सारी तस्वीरों का तर्जमा, आप तो तर्जमा करवा हो गया ना, सब तर्जमा कर लीजिए, उसी तर्जमे को रटिए, उसी तर्जमे को रटिए। अभी हम जैसे अल्लाह होकर कैसे कहते हैं अल्लाह सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा, और कहते हैं ऐसे भी तो हम झुक सकते हैं, मगर नहीं पढ़ो तो अरबी ही में पढ़ो, अरबी ही में पढ़ो। अच्छा तो फिर ऐसा हम ना कर ले कि सजदे ही में रह के सब पढ़ ले, ये उठना बैठना कर, नहीं उठो भी बैठो भी। अच्छा क्या ऐसा ना करे कि हम कभी बैतुल मुकद्दस की तरफ चेहरा कर लें, कभी कोहे तूर की तरफ चेहरा कर लें, कभी काबे की तरफ चेहरा कर लें, कर नहीं, चेहरा किस तरह जिधर मेरे महबूब ने किया था। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما كتب بوتر وبيان تصل يا رب। आप सोचें तो इसमें बात क्या, सवाल नकल की बात क्या, सोचो और समझो रब तबारक व तआला चाहता क्या, चाहता है ए मुझे याद करने वालों तुम जिस जुबान में चाहो मुझे याद करो, मुझे कोई इतराज नहीं, मगर पांच वक्त उस जुबान में याद करो जिसमें मेरे महबूब ने किया था। और ए मुझे याद करने वालों जिस ढंग से चाहो याद करो, वो बैठो करो कैसे भी करो, मगर पांच वक्त उस तरह करो जैसे मेरे रसूल ने किया था, खड़े भी हो जाओ, घूमे भी जाओ, सजदे भी जाओ, बैठो भी। ए मुझे याद करने वालों जिधर चाहो चेहरा करके याद करो, मगर पांच उधर चेहरा करो जिधर मेरे महबूब ने किया था, चाहे समझो चाहे ना समझो। तुम नहीं जानते कि जब तुम खड़े होते हो तो अहमद की अलिफ नजर आते हो, और जब तुम रुकू में जाते हो तो अहमद की हे बन जाते हो, और जब तुम सजदे में जाते हो तो अहमद की मीम बन जाते हो, और जब तुम बैठते हो तो अहमद की दाल बन जाते हो, जब बैठते हो तो अहमद की दाल बन जाते हो। तो मैं चाहता ये हूँ इबादत मेरी हो, तस्वीर अहमद की हो, नक्श अहमद का हो, जुबान अहमद का हो, किबला अहमद का हो, अंदाजे इबादत अहमद का हो, जरा साफ रहे और माँ अलिफ है हारकू और मीम सजदा जर सदा, नक्शा नमाजी यूं नमाजे इश्क की खींचा करे, नक्शा नमाजी यूं नमाजे इश्क की खींचा करे। तो बस उनकी तुम नकल करो खुदा तुम्हें अजीज कर दे। नकल करने वाले कीमती बन जाते हैं कि नहीं? एक बहुत मोटी सी सामने की बात है, वो जानते हैं जिसको हमारे यहाँ मियाँ मिट्टू कहते हैं, पोपट पोपट, उसको कहीं तोता कहते हैं, हमारे इलाके में उसको मियाँ मिट्टू कहते हैं। वजह यह कि अपने को खुद ही मियाँ मिट्टू कहता, तो आज तक वो नहीं समझ सका कि मियाँ किसको कहता मिट्टू किसको कहता, बेसमझे बोलता वो परिंदा, वो परिंदा बेसमझे बोलता। शेर सादी ने एक लतीफा भी लिखा, एक साहब गए बाजार में तो कोई साहब मिट्टू बेच रहे थे, तो उससे पूछा किसकी कीमत क्या था, 200 दिरहम। बहुत हैरान हो गए, इतना कीमती, इतना कीमती, कहा इसी से पूछ लो, मिट्टू से पूछ लो। तो कहा भाई मिट्टू क्या तुम्हारी कीमत 200 दिरहम है? तभी शक, इसमें क्या शक है, इसमें क्या शक, इतना बोलना था ये खुश हो गया, निकाल के पैसा दे दिया। वो बेकीमत परिंदा बोली बोला, बेसमझे बोला, कीमती हो गया, आपकी बोली बोला कीमती हो गया। और फिर उसकी शान क्या हुई, आप उससे लेकर आते
जब वो आजाद था तो अपना रिस्क खुद तलाश करता था, अपने दुश्मनों से खुद बचता था, अपना घर खुद ढूंढता था। मगर जब वो आपकी बोली बोलने लगा, अब आप उसको बचा रहे, उसके दुश्मनों से बचा रहे, उसका रिस्क उसके पीड़े में पहुंचा रहे, पानी पहुंचा रहे, दाना पहुंचा रहे, उसकी पसंदीदा चीजें पहुंचा रहे और सारे दुश्मनों से उसकी हिफाजत कर रहे हैं सिर्फ इस बात पर कि वो आपकी बोली बोला। वो बोली समझे बोला, अरे दोस्तों तुम महबूब की बोली बोलो, खुदा तुम्हारी हिफाजत करेगा। रिस्क देने वाला वो है, इज्जत देने वाला वो है, करामत और शराफत देने वाला वो है, तुम बस बोली बोलो, दुश्मनों की से हिफाजत वो करेगा। ये मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में है अगर खामी तो सब कुछ ना मुकम्मल है, मोहम्मद की गुलामी है सनत आजाद होने की, खुदा के दामने तौहीद में आबाद होने की। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम खड़े हो जाए बारगाह रिसालत में, व सलातो सलाम करें दरान यकीन पेश करना।